क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले छींक किसको आया था और वह कौन था? तो चलिए बताते हैं। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक फरमाया और अल्लाह पाक के हुक्म से जब रूह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में दाखिल होने लगी और रूह जब आपके सर तक पहुंची तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई। उस वक्त आपके ज़ुबान मुबारक से निकला कि अल्हम्दुलिल्लाह। इस पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया यरहमुकल्लाह। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अल्लाह तबारक ताला का यही सुन्नत आज भी इस्लाम में ज़िंदा है।